Hello guys, welcome back to my channel. Hope you're having an amazing day. So guys, I hope you all are keeping well. So guys, आज का ये प्लान है कि अभी हम जा रहे हैं ट्रक ड्राइविंग के लिए. तो गाइस मेरे को ऑलमोस्ट हो चुकी हैं, बोलूँगा 2 मंथ्स के आसपास कि मैं ट्रक नहीं चलाया. और वैसे भी आज मेरे को कॉल भी आया काम के लिए, पूछा कि मैं इंटरेस्टेड हूँ कि नहीं काम के लिए, क्योंकि वहाँ पे कोई जॉब अवेलेबल है कि शाम की शिफ्ट कवर करने के लिए मैं आ सकता हूँ कि नहीं. तो मैंने बोल दिया कि आ जाऊँगा. वैसे कुछ कर नहीं रहा था मैं, वैसे मेरा डे ऑफ था दूसरा काम से. तो मैं बोला कि चलो आ जाऊँगा, कि वैसे भी बहुत टाइम हो चुका है मैंने ट्रक नहीं चलाया, तो आज चला लेंगे. तो अभी पहुंच जाएंगे, देखें कब तक पहुंचेंगे, क्योंकि अभी जो है ट्रैफिक थोड़ा हैवी होने लग रहा है. सो गाइस, मैं भी ट्रेलर को भी हुक कर चुका हूँ पीछे ट्रैक्टर यूनिट से, चल दे सकते हैं. मैं आपको प्रोसेस दिखा नहीं सका कि इसको कनेक्ट कैसे करते हैं. वैसे कि क्या, वैसे आपको लिंक देखना है मैं कनेक्ट कैसे करता हूँ ट्रक को, उसका आ जाएगा लिंक यहाँ पर, तो आप देख सकेंगे उसको कि हुक कैसे करते हैं, हुक कैसे करते हैं. क्योंकि अभी बहुत थोड़ा बिजी होता है वहाँ पर, तो चाहते कि ट्रेलर फटाफट से निकालूँ मैं. तो ऐसा हो सकता है कि मैं बोलूँ कि नहीं रुको, मुझे पहले वीडियो बनानी है, उसके बाद फिर ट्रेलर कनेक्ट करूँगा. तो इसलिए मैंने अभी नहीं किया उसको मैंने. तो जी क्या करता हूँ, भूल गया मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं ट्रक को मैं रोक लिया है फीलिंग करने के लिए. क्योंकि हमेशा होता है शिफ्ट के बाद हर बंदे को अपने आप फील करना होता है ट्रक को, कि यार बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर ड्राइवर्स आए हैं और कोई भी फील नहीं करता ट्रक को. बस आते हैं, अपना काम किया ट्रक से और बस पार करके चले गए. फिर तो फिर हमें रुकना पड़ता है, ट्रक को फील करना पड़ता है. तो यहाँ जो ट्रक है इसकी टैंक कैपेसिटी है नियरली अराउंड 580 लीटर्स. तो उनका 6 लीटर का टैंक है, पर रिजर्व भी होता है उसके अंदर वो, तो ऑलमोस्ट 20 लीटर यूज़ नहीं होता उसके अंदर. कि जिसने टैंक जो है बहुत ही मैसिव है ये. और अभी तुम यहाँ पे हैं और अभी पंप कर चुका है ये 58 लीटर्स. और ये बोलूँगा अभी हाफ टैंक ही पंप किया होगा इसने अभी, कि मैं पैसे भी फ्यूल है इसके अंदर. बोलूँगा ऑलमोस्ट क्वार्टर तक पहुँच रखा था नीडल जो है. तो वेट करना होगा जब तक फ्यूल नहीं भर जाता. सका जब तक ये ट्रक फ्यूल हो रहा है अभी पहुंचा है 106 लीटर्स 107 लीटर्स. तो जब तक ये तो टाइट है ये, तो जब तक ट्रक ये फ्यूल हो रहा है तो तक आपको दिखाते हैं सूजी कनेक्शन जो होते हैं ये ट्रक के पीछे. आप यूजली यहाँ पे साइंस बन रखे होते हैं, जब वहाँ साइन बन रखा साइड पे कि कोई उस पर स्टेप नहीं करना, टच नहीं करना, और फ्यूम्स आ रही है वहाँ से, और वार्निंग का साइन लगा रखा है वहाँ पर. उनमें से हम सब चीज़ करते हैं, स्टेप करना. और यहाँ पे स्टेप नहीं करोगे, सेम वहाँ पे भी है, वहाँ स्टेप नहीं करोगे तो कनेक्शन कैसे लगाओगे. तो यहाँ स्टेप करना पड़ता है. टच नहीं करना, टच नहीं कर रहे हैं पर हम खड़े हुए हैं सेफ्टी शूज़ पहन के. और यहाँ से एग्जॉस्ट गैसेस निकलते हैं, फ्यूम सारी यहीं से निकलती हैं, तो हाई टेम्परेचर होता है इस साइड पे. तो बताता हूँ कि सूजी कनेक्शंस का ये, तो ये इलेक्ट्रिक की तार है यहाँ पे, ये ABS की नीचे तार है, ये सब इलेक्ट्रिसिटी की तार है यहाँ पे. और ये एयरलाइन से 2 लगी हुई यहाँ पे ये. तो यहाँ जो सूजी कनेक्शन है ये है इनलेट है और ये आउटलेट है. तो ये पंप करेगा अंदर जो ट्रेलर के टैंक जो है अंदर एयर टैंक्स, उसके अंदर एयर पंप करेगा और ये रिलीज़ करने के लिए. और ये वाला जो है ये कनेक्टर है टेल लिफ्ट के लिए. तो ये इलेक्ट्रिकल सप्लाई है जो बैटरी से कनेक्टेड है. तो ये कनेक्टर रखा है, इसको मैंने यहाँ रखा सिक्योर करके. तो ये यहाँ पे कनेक्ट होगा, जो कि आपके बाद में दिखाऊंगा मैं, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा. सर अभी फ्यूल हो रहा है अभी ये ट्रक जो है, और से पंप हो चुके हैं 254-55 लीटर्स देखते अंदर यहाँ पर. तो ये बस ट्रक फुल होने वाला है. सो गाइस ट्रक ने लिया है 290 लीटर्स ऑफ फ्यूल. चलो अब चलते हैं.
अब सारा ट्रैफिक जो है सब खत्म हो चुका है, अब बहुत खत्म हो चुका है, मतलब ट्रैफिक अभी हैवी है, आप देख सकते हैं अपोजिट साइड पे अब कार्स हैं बहुत ज़्यादा, और हमारे लेन पे यहाँ पे सारा ट्रैफिक खत्म हो चुका है। तो बस अभी हम पहुँच जाएंगे। बोलगा में जाना है गोरी, जो कि काउंटी वेक्सफोर्ड में है, जो कि यहाँ से है रफली अराउंड 100 किलोमीटर के आसपास है, 120 किलोमीटर के आसपास है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो उनका ड्राइव जो है 1 आवर 20 मिनट्स के आसपास की है, और वो की ट्रक में है। अगर आप कार में आएंगे यहाँ पर तो बोलूँगा रफली आप पहुँच जाएंगे 45-50 मिनट्स में, से ज़्यादा लॉन्ग ड्राइव नहीं है बिल्कुल यहाँ पहुँचने के लिए। सका बस मैं यहाँ पे पहुँच गया, मैं सीजर लॉकलेंस पे, और जो मुझे ट्रक है रिवर्स करना है यहाँ पे, यहाँ पे रिवर्स करूँगा। तो ट्राई करूँगा कैनो के पे उस साइड पे सेटअप करने के लिए, फिर ईजी होगा थोड़ा रिवर्स करके प्रॉपर शॉट ले सकते हैं। तो यूजली रिवर्स करने के लिए मुझे लगते हैं रफली 2 से 3 अटेम्प्ट, कि पीछे जगह देख रहे हैं नीचे यहाँ पे ये सारी लूज ग्रेवल है, तो यूजली ट्रक होता है एंगल बनाना पड़ता है और पुल करके चढ़ना पड़ता है कि यहाँ पे लेफ्ट साइड पे बॉल आउट लग रखे हैं ये, तो इस बॉल आउट में लग ना जाए। तो यूजली मैं 2 से 3 अटेम्प्ट लगते हैं रिवर्स करने में, कि आराम से सेफली भी चल जाए। और कभी ऑन अ गुड डे एक शॉट में चलाता है ट्रक पीछे। तो का जो ट्रक है वो एक ही शॉट में लग गया। कह रहा हूँ आज मेरा गुड डे मेरे यहाँ से आज का। तो अभी करेंगे, इससे पहले हम कनेक्ट करेंगे पीछे जो आपको हमने पीछे केबल दिखाई थी वो, तो वो जो लिफ्ट यूज़ करने के लिए काम में आती है, तो ये पावर सप्लाई है लिफ्ट के लिए, और उसको हम कनेक्ट करेंगे यहाँ पे, देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि निकलने से पहले कि मैं ड्राइव ऑफ कर लूँ, उससे पहले होगा कि मुझे डिस्कनेक्ट करना होगा। डिस्कनेक्ट नहीं किया अगर मैं तो जो केबल जो पूरी स्नैप हो जाएगी है। और जितने 40 फुट ट्रक है ये पूरा है। और ये टेल लिफ्ट आप चेक करेंगे टेल लिफ्ट काम कर रही है कि नहीं, होपफुली करेगी। और टेल लिफ्ट काम, टेल काम कर रही है।
One eternity later. So guys, मैंने बस वन साइड अभी लोड कर ली है, तो ये एक रो हो चुकी है, 2 रोज और बची हैं, 1 और 2। तो इस साइड में जो केजेस हैं ये है ऑलमोस्ट कितने थे, 53 केजेस हैं इस साइड पे। तो 53 यहाँ पर, 53 पर से पैकेज में लोड कर लिए हैं और देख सकते हैं सबको स्ट्रैप कर दिया मैंने, तो सब नाइसली सिक्योर्ड है। ये पर सिक्योर्ड है। इस पीछे यहाँ पर और केजेस रखे हुए हैं, तो वैसा देख सकते हैं पूरा ट्रक फुल हो रखा है बिल्कुल, और जगह नहीं है, तो कोई और ड्राइवर आएगा और उस केजेस को कलेक्ट करके लेके जाएगा। चलो इसको लॉकअप करते हैं, अब हिट द रोड।